जल ही जीवन है। अभी हम यहाँ पे सकोरे रख के आए हैं। तो शिवम भाई बताइए कि मतलब कहाँ आपने कहाँ सकोरे रखे और किसे रखना चाहिए, और गर्मी इतनी है तो क्या बोलना चाहेंगे आप? हम खरगोन के कई कॉलोनियाँ हैं जिनके गार्डनों में सकोरे रख रहे हैं, जिससे इतनी भीषण गर्मी में पक्षियों को पानी नहीं मिलता है। इसलिए इन सकोरों के माध्यम से उनको पानी मिल सके, जिससे उनकी जान बच सके। और जल जीवन है, क्योंकि जल से बड़ा कोई प्राण नहीं, और पानी के बिना जीवित रहना इंसानों के लिए मुमकिन नहीं है, तो पक्षियों हाँ, के लिए भी नहीं है। तो आप भी आपके नज़दीक में ज़रूर सकोरे रखें।